तो हेलो गाइस। तो इस वाले पोस्ट में सब लोगों ने 50-50 वोट किया है नारुतो और सास्के को। तो मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा था कि क्या ड्रॉ करूँ। तो फिर मैंने सोचा कि पिछली बार मैंने ड्रॉ किया था इताची को, तो इस बार मैं सास्के को ड्रॉ करता हूँ। तो आज हम लोगों ने ड्रॉ किया है सास्के को, और वो भी वाटर कलर से, क्योंकि इस बार जो भी रील आएंगे ज़्यादातर वाटर कलर से ही मैं करूँगा, क्योंकि मुझे वाटर कलर में भी मतलब उसको भी प्रैक्टिस करना है, क्योंकि वाटर कलर मुझे करना नहीं आता अच्छे से। तो इस बार जो मैंने आर्ट बना है वो मैंने दो आर्ट के दो रेफरेंस को मिला के बनाए हैं। तो ये रहे वो दो रेफरेंस। तो अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक करना और कमेंट कर दो कि नेक्स्ट मैं कौन सा कैरेक्टर ड्रॉ करूँ। तो ये है हमारे फाइनल रिजल्ट आर्ट का। I am alone. I alone can bear the weight of all the hatred in the world now. And